Suraj, Sanjeev and Sapna. So before starting, let us understand the problem statement. So the problem is that India is the largest country in terms of population, and a major chunk of that population involves youth and students. But do we have enough teachers to cater to their students? I don't think so. So the problem that comes is because of this, the teacher-student ratio is very bad, even in our prime institutes. So what we wanted to do is create a hybrid solution so that physical teaching can be combined with technology, so that overall effectiveness of the system should improve. So, because of such a bad teacher-student ratio, a teacher is unable to give attention to individual students. It only happens that the front students get all the attention and the back students are just neglected. So what's yet another problem is, today is a tech age and every student is just tech savvy. Even if they want to learn something online, there is just an ocean of content that they just get overwhelmed. It gets overwhelming for them. Even if they try to understand something online, then they are distracted because the social media always tries to attract you, distract you. So what our solution is that we are building a software where teachers can register themselves, and what will happen that it will be a hybrid model, first of all, that teacher will teach physically. But the assignments part and taking projects, assignments will be done with the help of technology. Students will be giving their assignments work in a computer terminal or in their mobile phones as well. So what will happen that this will help very well with the data collection of from the students. This will help the teacher to individually know what are the strengths and weaknesses of every student. It's not like कि वो जिनको जानते हैं केवल उनके बारे में जानते हैं, but हर student के बारे में यहाँ पे उनको data मिलेगा क्योंकि हम ये online mode पे हैं। और दूसरी बात, इस platform पे teacher अपना specially curated content भी डाल सकते हैं जिसको students access कर रहे हैं। तो सबसे पहला हमारा feature ये रहेगा कि जहाँ पे teachers अपना content डाल सकते हैं, और उसी के just बगल में एक down resolution section रहेगा जहाँ पे एक chatbot हम लोग integrate कर देंगे ChatGPT से connect करके। तो अगर स्टूडेंट को डाउट होता है तो वो वहां पे अपना डाउट रिजॉल्व कर सकता है, बट अगर स्टूडेंट का डाउट मान ले नहीं क्लियर होता है तो वो अपना डाउट को पब्लिश भी कर सकता है। तो पब्लिश करने में क्या होगा कि वो टीचर्स के पास चला जाएगा, तो सारा डाउट जो स्टूडेंट्स का है वो टीचर को एक जगह मिल जाएगा। कई बार होता है कि क्लास में बच्चे शाई हो जाते हैं तो अपना डाउट नहीं पूछ पाते, बट क्योंकि इससे टीचर्स को सारे बच्चों का डाउट पता चला जाएगा। और दूसरी बात है, जो हमारा मेन सेलिंग पॉइंट बोला जाए कि यहाँ पे टीचर्स टेस्ट वगैरह ले सकते हैं जिससे कि उनको पूरा एनालिसिस मिल जाए। अब आपको लगेगा कि इसमें यूनिक क्या है, ऐसा तो मार्केट में है, अगर हम लोग देखें तो गूगल फॉर्म्स है जहाँ से टीचर एक टेस्ट ले सकता है, बट ये कोई भी सॉल्यूशन टीचर स्टूडेंट सेंट्रिक नहीं है। मतलब हमारा सॉल्यूशन एक मॉडल उनको एक पूरा डेटा का इंफॉर्मेशन इनसाइट निकाल के देगा कि मान लीजिए कि कोई स्टूडेंट अगर नहीं परफॉर्म कर रहा है अच्छा, किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे नहीं कर पा रहा है तो टीचर को एक अलर्ट चला जाएगा। अगर कोई स्पेशली एबल्ड स्टूडेंट है उसमें भी टीचर को हमारा डेटा एनालाइज होके अलर्ट चला जाएगा। इनफैक्ट अगर कोई बच्चा क्वेश्चन ही नहीं पूछता है, उस स्टूडेंट से एक भी क्वेश्चन आज तक पूछा नहीं गया, वो भी टीचर को पता चला। तो यही प्लेटफॉर्म बना रहे थे और एक प्रोटोटाइप वर्जन का। तो यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, स्कूल्स, कॉलेजेस, कोचिंग सेंटर्स, वो अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं और ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर वो कोर्सेज असाइन कर सकते हैं, उन कोर्सेज में टीचर्स को असाइन कर सकते हैं और फिर टीचर्स स्टूडेंट्स को असाइन करेंगे ताकि वो स्टूडेंट केवल अपने पर्टिकुलर टीचर का ही कंटेंट एक्सेस कर सके। तो यहाँ पे टीचर्स अपना कंटेंट भी डालेंगे, उनका स्टूडेंट्स का डाउट भी रिजॉल्व होगा
और तीसरी बात उनको डेटा मिलेगा और डेटा के साथ साथ उनको अलर्ट या नोटिफिकेशन भी दिया जाएगा ताकि स्टूडेंट का परफॉर्मेंस एनालाइज हो सके, ताकि हर स्टूडेंट को इक्वल वेटेज मिले, हर स्टूडेंट्स का प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन हो। You have started with the problem that we have very low student-teacher ratio. Okay, but this app or this software which we are developing is not solving that problem. So let us say, we all have gone through the phase of COVID-19, where we were taking online classes. Okay. बस कमरा ऐसा बना नहीं दिखता ऐसे, ठीक है आप एक काम करो। बट हमें एक हाइब्रिड मॉडल यूज करना है, टीचर पढ़ाएंगे क्लास में ही, केवल असाइनमेंट्स को ऑनलाइन पे। यू आर सेइंग दैट असाइनमेंट इज ऑनलाइन मोड, सो व्हाट इज द श्योरिटी दैट द असाइनमेंट विल बी नॉट कॉपीड फ्रॉम अदर स्टूडेंट्स असाइनमेंट। मान लीजिए आपने असाइनमेंट किया, मैंने आपका असाइनमेंट कॉपी करके बिल्कुल सेम टू सेम सबमिट कर दिया, नाउ हाउ द टीचर इज गोइंग टू जज दैट यू आर अ गुड स्टूडेंट और मी इज अ गुड स्टूडेंट। हम लोग ऐसा फीचर लाने का सोच रहे थे कि अगर स्टूडेंट टैब अपना चेंज करता है, जिस टैब पर उसका खुला हुआ है एप्लीकेशन, अगर वो अपना टैब चेंज करता है, सपोज आई एम गिवन 5 क्वेश्चन एंड आई हैव टू स्कैन दैट असाइनमेंट, ठीक है, आपने बनाया, मैंने आपका असाइनमेंट कॉपी किया, ठीक है, अपनी आईडी से ही, अपने ही टैब से जिससे मेरा फर्स्ट लॉगिन है उसी ने अप्रूव किया, देन वही है कि सारे स्टूडेंट्स का अपना इंडिविजुअल डिवाइस होगा। आपकी बात ठीक है, आई एम गोइंग टू अपलोड समथिंग, ठीक है ना, तो मुझे असाइनमेंट मिला, आपको भी वही असाइनमेंट मिला, या तो प्रॉब्लम का सलूशन ये है कि ईच इंडिविजुअल स्टूडेंट गेट्स इंडिविजुअल असाइनमेंट। प्रॉब्लम का बचने का एक सलूशन ये है कि टीचर हर स्टूडेंट को अलग अलग असाइनमेंट दे जिससे वो जज कर सके कि कौन बच्चा क्लास अटेंटिव होके कर रहा है अटेंड या नहीं है। अलग अलग या अल्टरनेटिव कर दो कि अल्टरनेटिव में भी क्या हो सकता है कि मान लीजिए ऑड नंबर्स को एक असाइनमेंट मिला, इवन नंबर्स को ऑड नंबर्स को एक असाइनमेंट मिला, ठीक है ना, तो उसमें भी तो कॉपिंग की प्रॉबिलिटी बढ़ जाती है।